हेलो दोस्तों, मैं शाहिद खान ओंदवी। आज मैं आपके लिए नया वीडियो लेकर आया हूँ। आज जो टॉपिक है मेरी वो सर्दी खांसी जुकाम के बारे में है। इसकी जो होम रेमेडी है वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बदलते मौसम में बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सभी लोगों को सर्दी खांसी जुकाम की समस्या हो जाती है। अगर किसी ने ठंडा पानी पी लिया है या धूप में गए, बाहर आए, तो उसके कारण भी सर्दी जुकाम हो जाती है। इसके लिए जो सामान है वो हमारे किचन में मौजूद रहता है। तो हमें चाहिए कि जो हमारे किचन में सामान है उसी को हम इस्तेमाल करें। मैं आज इसके बारे में आपको दिखा रहा हूँ कि आपको क्या लेना है। आप देखें, जूम करके बता रहा हूँ। इसे कहते हैं मुनहटी, मुलैठी, जेठी मध, इंग्लिश में से लिकोराइस कहते हैं। यह खांसी में, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में बहुत ही लाभदायक है। हाइपर एसिडिटी में भी इसका काढ़ा बनाकर लोग लेते हैं दिन में 2-3 बार। यह शारीरिक कमजोरी में भी बहुत ही लाभकारी है। आजकल लिकोराइस के फेस क्रीम भी आते हैं। इसकी डिमांड बहुत ही बढ़ गई है लिकोराइस की, और इसका इस्तेमाल आयुर्वेदिक, यूनानी दवाओं में भी होता है। होम्योपैथी में भी ये दवा इसकी आती है लिकोराइस की। दूसरी चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये हमारे किचन में यूज़ होता है काली मिर्च। इसे गोल मिर्च कहते हैं, ब्लैक पेपर कहते हैं। यह थ्रोट प्रॉब्लम में, फ्रेंचाइटिस में काफ़ी लाभकारी है काली मिर्च। और ये है छोटी पीपल। यह गरम मसाले में यूज होती है, अचार में भी इसका यूज होता है। यह भी हमारे घरों में रखती है। अगर नहीं है तो 10-20 रुपये का ला करके बाजार से रखें। ये बहुत ही फायदेमंद है थ्रोट के लिए। जो बरसात के दौरान भी जो माइल्ड फीवर होती है उसमें भी ये काफ़ी लाभकारी है। इसे आपको किस तरह से लेना है मैं ये आपको बता रहा हूँ कि 2 गिलास पानी में 1 टुकड़ा जेठी मध का ले लें, 5-6 दाने काली मिर्च का लें, उसे तोड़ लें, और 2-3 टुकड़े छोटी पीपल इसका ले लें। और इसे पानी में उबालें 10 मिनट तक, ऐसा काढ़ा बना लें। जब ये गुनगुना हो जाए तो बड़े लोग 1-1 कप दिन में 3 बार लें। आज बच्चों को आधा कप दें। इसे प्रिवेंटिव मेजर्स के तौर पर भी ले सकते हैं, क्योंकि आजकल मौसम बदल रहा है, तो इसमें हमको खुद ही केयर करना है इस मौसम में। मुझे उम्मीद है कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आएगा। आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।